हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर साकिब अल हसन फिलिया स्पाइन केयर सेंटर से। पेशेंट हमारे पास हैं और ये फर्स्ट डे का एमआरआई है। यहाँ पर हम देखेंगे L5S1 डिस्क स्लिप है और साथ में 1 सेंटीमीटर जो हड्डी है वो भी खिसक गई है, जिसकी वजह से कमर के साथ पेशेंट को पैरों में दर्द आता है। मेडिकल टर्म में इसको रेट्रोलिस्थेसिस कहते हैं। आप रिपोर्ट देख सकते हैं। रेट्रोलिस्थेसिस ग्रेड 1 पर है L5S1 में, और पेशेंट को चलने में बहुत ही ज़्यादा पेन आता है। ये पेशेंट का ट्रीटमेंट के 3 दिन बाद का रिपोर्ट है, जहाँ पर हम देखेंगे कि जो हमारी हड्डी खिसकी थी वो बिल्कुल 100% अपनी जगह पर आ गई है और गैप भी पूरा है पेशेंट का, डिस्क भी उसकी अपनी जगह पर है। अब हम पेशेंट से बात करते हैं कि परेशानी क्या थी इनको और अब ये कैसे हैं। ये मेरा नाम है मोहम्मद और मैं जॉब करता था कर्नाटक में, और वहाँ पे तकरीबन कई साल से काम कर रहा था। रेगुलर हल्का फुल्का पेन होता था, लेकिन अभी रिसेंटली 1-1.5 महीना पहले हैवी वेट उठाने की वजह से जो है ना L5 और S1 की जो डिस्क थी मेरी बल्ज होके बाहर निकल गई थी, जो कि पूरी नस को प्रेस कर रही थी। और मेरा जो ये टांग है ये पूरा वाइब्रेट जैसा कि मतलब सुन्नी जैसी हो गई थी, हिला भी नहीं पा रहा था मैं, इतना जैसे कि जान ही नहीं है, क्योंकि डिस्क ने जो नस थी ना बैक की वो बहुत ज़्यादा ही बंद कर दी थी। पहले मैं सोचता था कि खड़े होने की वजह से शायद कंप्रेशन आ रहा है, लेकिन जब मुझे पता चला कि ये बैक बोन की वजह से भी प्रॉब्लम होती है, तो मैंने डॉक्टर साहब का फ़ोन किया और पता निकाला। आने के बाद में जब एमआरआई कराई उसमें पूरा क्लियर दिखाई दे गया था मेरा कि L5 और S1 की डिस्क जो है वो बल्ज करके बाहर निकल गई है। थोड़ी सी हड्डी भी खिसकी हुई थी और वो शायद हैवी वेट उठाने की वजह से हो गई थी। उसके बाद में ट्रीटमेंट चला और आज की कंडीशन में मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कितने दिन बाद आपको आराम मिलना चालू हुआ? आराम तो मेरा तकरीबन 2 दिन रेगुलर ट्रीटमेंट करने के बाद में तीसरे दिन मुझे जो है पूरा रिज़ल्ट अपने दिमाग में ये फील हो गया था कि हाँ भाई मैं यहाँ पे पूरा ठीक हो जाऊँगा, और आज मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ना चलने में कोई दिक्कत है, ना लेटने में कोई दिक्कत है, बाकी रिज़ल्ट 100%। थोड़ा चल के दिखाओ। अरे बिल्कुल, कहीं से भी कहीं तक भी चलवा लो, बैठ के देखो, कहीं पे भी। अब जैसा हमने ट्रीटमेंट किया है तो आप बिल्कुल ठीक हैं। और हमने पेन किलर वगैरह तो नहीं खिलाई आपको? नहीं, तो टैबलेट नहीं, क्योंकि अगर मैं कहीं और जाता ना तो मुझे इतना, जैसी मेरी कंडीशन थी मुझे इतना पता है कि 6-7 महीने दवाई खिलाते और फिर बाद में सर्जरी बोल देते। जिस तरीके की हड्डी हटी हुई उसमें दिखाई दे रही थी रिपोर्ट में, सर्जरी को बोलते ही बोलते। अब आपको किसी चीज़ की कोई ज़रूरत है या ओके? नहीं, मुझे नहीं है ज़रूरत। ठीक है, आप हमें ये बताओ, आप ऐसे बहुत सारे पेशेंट से मिले हो, तो उन सब के लिए क्या एक मैसेज देना चाहोगे? मैसेज यही है, जो लोग कई सालों से परेशान हैं और सर्जरी को बोल दिया हो तो प्लीज़ एकदम से उन लोगों की बातों में ना आके सर्जरी वगैरह ना करावें और कंसल्ट करने की कोशिश करें, क्योंकि हमारे डॉक्टर साहब से मिलें और उनका एक बार चेक करा के देखें कैसा रिज़ल्ट है। मैं तो 100% सेटिस्फाई हूँ। बिल्कुल ठीक। और कोई मैसेज देना चाहते हो? बस भाई, अपना ध्यान रखो सब लोग, वेट मत उठाओ, अपना ध्यान रखो, सभी से ये कहना है, क्योंकि गलत तरीके से ज़रा सारा वजन भी आपकी लाइफ बर्बाद कर देगा। तो अपना ध्यान रखो सब लोग।